सुलेखा की हाल ही में शादी हुई थी। होली के मौके पर वह पहली बार अपने ससुराल में थी। होली को लेकर उसके मन में बहुत उमंगें थी। वैसे तो वह गांव की रहने वाली थी, मगर शादी से पहले वह बहुत दिनों तक शहर में भी रह चुकी थी। होली के दिन सुबह से ही पूरी गांव होली के रंग में डूबा हुआ था। होली के रंग में प्यार का रंग मिलकर सुलेखा भी अपने पति दिनेश के साथ होली खेलने लगी। दिनेश ने सुलेखा को रंगों से सराबोर कर दिया। नीले पीले रंगों में लिपी पुती सुलेखा बंदरिया लग रही थी। इस तरह हंसी ठिठोली के बीच दोनों ने होली मनाई। मैं अपने दोस्त के साथ होली खेलने जा रहा हूँ। अगर मैं उनके साथ नहीं आया तो वह मुझे जोरू का गुलाम कहेंगे। थोड़ी देर बाद आऊँगा, यह कहकर दिनेश घर से निकल गया। सुलेखा मुस्कुराते हुए पति को जाते हुए देखती रही। दरवाजा बंद करके वह जैसी ही मुड़ी, तभी उसकी नज़र एक कोने में चुपचाप खड़े अपने देवर महेश पर पड़ी। क्यों देवर जी, तुम इतनी दूर क्यों खड़े हो? क्या मुझसे होली खेलने से डरते हो? आओ मेरे पास आओ, खेलो मुझसे होली। तुम तो पहले से ही रंगों से लिपी पुती हो भाभी, इस पर मेरा रंग कहाँ चढ़ेगा? महेश शरारत से बोला। क्यों नहीं चढ़ेगा? क्या तुम्हारे मन में कोई चोर है? सुलेखा मुस्कुराती हुई बोली। नहीं तो इतना कहकर महेश छेप गया। तो फिर होली खेलो, देवर से होली खेलने के लिए मैं बेकरार हूँ, कहकर सुलेखा ने महेश को रंग लगा दिया और फिर खिलखिलाते हुए बोली, तुम तो बंदर लग रहे हो देवर जी। महेश ने भी होली है कहकर सुलेखा के गालों पर गुलाल मल दिया। भाभी से होली खेलकर महेश खुश हो गया। होली की खुशियाँ लुटने के बाद सुलेखा घर के कामों में जुट गई। थोड़ी देर बाद ही दिनेश अपने दोस्त के साथ लौट आया और उन्हें आंगन में बैठाकर सुलेखा से बोला, मेरे दोस्त तुमसे होली खेलने आए हैं, तुम उनके साथ होली खेल लो। मैं उनके साथ होली नहीं खेलूंगी। कैसे बातें करती हो? वह मेरे दोस्त हैं, थोड़ा सा रंग डालेंगे और चले जाएंगे। अगर तुम नहीं जाओगी तो वे बुरा मान जाएंगे। अच्छा ठीक है। सुलेखा उठकर आंगन में चली गई। दिनेश के दोस्त नई नवेली खूबसूरत भाभी से होली खेलने के एहसास से ही रोमांचित हो रहे थे। सुलेखा को देखते ही उनकी आंखों में चमक आ गई। वे नशे में तो थे ही, उन्होंने आओ देखा न ताओ सुलेखा पर टूट पड़े। कोई उसके गालों पर रंग मलने लगा तो कोई चोली भिगोने लगा, कोई तो रंग लगाने के बहाने उसका बदन सहलाने लगा। दिनेश कोने में खड़ा होकर यह तमाशा देख रहा था। उसे यह सब अच्छा तो नहीं लग रहा था, मगर वह दोस्तों को क्या कहकर मना करता। वह भी तो उन सब की बीवियों के साथ ऐसा ही होली खेल कर आ रहा था। हटो दूर हटो, रंग डालना है तो दूर से डालो। तभी सुलेखा उन्हें परे करते हुए दहाड़ कर बोली, अरे देवर तो भाई जैसे होते हैं, क्या वे भाभी के साथ इस तरह से होली खेलते हैं? कैसे इंसान हो तुम लोग? क्या तुम्हारे गांव में ऐसी ही होली खेली जाती है? अगर कोई लाज शर्म नहीं है तो मैं नंगी हो जाती हूँ, फिर जितना चाहे मेरे बदन से होली खेल लेना। सुलेखा के तेवर देखकर सभी पीछे हट गए। किसी अपराधी की तरह उन सबके सिर शर्म से झुक गए। किसी में भी सुलेखा से आंख मिलाने की हिम्मत न थी। उनका सारा नशा काफूर हो चुका था। थोड़ी देर में सारे दोस्त अपना सा मुंह लेकर चुपचाप चले गए। बीबी के इस रूप को दिनेश हैरानी से देखता रह गया।
यह क्या किया तुमने? दोस्तों के जाते ही दिनेश बोला। मैंने उन्हें होली का पाठ पढ़ाया और बिल्कुल ठीक किया। आप भी अजीब आदमी हैं, दोस्तों की इतनी परवाह है। लेकिन मेरी नहीं, सुलेखा ने कहा। ऐसे क्यों कहती हो? मैं तो तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। क्या यही है आपका प्यार? कोई आपकी आंखों के सामने आपकी बीवी के साथ छेड़खानी करे और आप चुपचाप खड़े होकर तमाशा देखते रहें। कैसे पति हैं आप? अब खड़े खड़े मेरा मुंह क्या देख रहे हैं? जल्दी से 2 बाल्टी पानी लाइए, मैं नहाऊंगी। दिनेश ने चुपचाप पानी लाकर रख दिया और सुलेखा कपड़े लेकर बाथरूम में घुस गई। दरवाज़ा बंद करने से पहले जब सुलेखा ने दिनेश की तरफ मुस्कुराकर देखा तो बीबी की इस अदा पर वह ठगा सा रह गया। अंग अंग धो लूं, जरा मलमल के बाढ़ चलाऊंगी, नैनन के हर अंग का रंग निखार लूं कि सजना है मुझे सजना के लिए। बाथरूम में नहाते हुए सुलेखा मस्ती में गुनगुनाने लगी। बाहर खड़े दिनेश को अपनी बीवी पर नाज हो रहा था।